हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज मैं अभी जा रहा हूँ ऑफिस पे आज आने वाला है पार्सल में माइक्रोफोन बहुत ही बढ़िया है। मैंने अमेज़ोन में 2 दिन के पहले मंगवाया था और आज हम उसको अनबॉक्सिंग करेंगे। और ये देखिए मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। अनबॉक्सिंग में आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया, बहुत इतनी सारी आइटम भी दी है और बहुत ही बढ़िया है। और इसकी क्वालिटी में आपको चेक करने की बात करूँ तो ये अभी मैं उससे ही कर रहा हूँ रिकॉर्डिंग, तो ये बहुत ही बढ़िया है। तो ये है आज का व्लॉग। और हाँ, ये कम बजट में बहुत ही बढ़िया है और ये कोई प्रमोटेड वीडियो नहीं है, ये मैं जेन्युइन रिव्यू दे रहा हूँ। तो ये है आज का व्लॉग। मिलते हैं अगले व्लॉग में। सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करना। बाय बाय।